Crack NEET and JEE in first attempt with India's most trusted platform, K-Square Career Institute. Download our app now. Hello everyone, let's read the question. Assertion: hydrogen burns with a pop sound and oxygen is a supporter of combustion but water is used as a fire extinguisher. Reason: the properties of a compound are different from those of its constituent element. The question says this, हमारे पास assertion reason type question है and given options में से हमें correct option find करना है. The key concept to solve this question is प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर एंड असर्शन बोल रहा है किसी भी रिएक्शन से प्रोड्यूस हाइड्रोजन गैस को जब हम बर्न करते हैं तो वो एक पॉप साउंड प्रोड्यूस करती है एंड ऑक्सीजन गैस जो है वो किसी भी कंपाउंड के कंबशन में मदद करती है, पर वाटर जो है वो आग बुझाने का काम करता है. गिवन तीनों पॉइंट्स असर्शन के ट्रू है, सो असर्शन ट्रू होगा. रीजन बोल रहा है किसी भी कंपाउंड की प्रॉपर्टीज उसके कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट से डिफरेंट होती है, जो कि एक ट्रू स्टेटमेंट है बिकॉज गिवन क्वेश्चन में देखें तो हमारे पास वाटर गिवन है जो कि हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन से मिलके बनता है एंड यहां वाटर एक कंपाउंड है, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन उसके कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट्स हैं. एंड हमने असर्शन में देखा वाटर आग बुझाने की प्रॉपर्टी रखता है एंड हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन आग जलाने की प्रॉपर्टी रखते हैं. सो रीजन करेक्ट एक्सप्लेनेशन है असर्शन का एंड करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए. बोथ असर्शन एंड रीजन आर ट्रू एंड रीजन इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ असर्शन.